राजस्थान के सीकर और भरतपुर जिलों में बच्चों की मौत का आरोप केसन्स फार्मा कंपनी द्वारा बनाए गए एक कफ सिरप से जुड़ा है। यह कफ सिरप जिसमें डेक्स्ट्रोमेथासोन हाइड्रोब्रोमाइड सॉल्ट था, कथित तौर पर बच्चों को सरकारी स्वास्थ्य केंद्रों से मुख्यमंत्री निःशुल्क दवा योजना के तहत वितरित किया गया था। शुरुआत में सीकर में एक बच्चे की मौत और भरतपुर में अन्य बच्चों की बीमार पड़ने की खबर आई। बाद में भरतपुर में भी बच्चों की मौत की बात सामने आने लगी, जिसके बाद राज्य में हड़कंप मच गया। बताया गया कि यह दवा बच्चों के लिए उपयुक्त नहीं थी, बल्कि वयस्कों के लिए थी और इसके इस्तेमाल के बाद कुछ बच्चों में गंभीर लक्षण जैसे बेहोशी, सांस लेने में तकलीफ और किडनी खराब होने की शिकायतें सामने आईं। मामले की विस्तृत और गहन जांच के लिए एक 3 सदस्यीय जांच समिति का गठन किया गया, जो लापरवाही और गुणवत्ता नियंत्रण में चूक की जांच करेगी। स्वास्थ्य विभाग ने सभी दवा कंपनियों पर अपनी निगरानी और जांच को तेज करने के लिए कड़े निर्देश जारी किए हैं, खासकर निःशुल्क दवा योजना के तहत आपूर्ति की जाने वाली दवाइयों पर। इस गंभीर लापरवाही के लिए ड्रग कंट्रोलर डिपार्टमेंट के एक अधिकारी को सस्पेंड करने की भी खबर है, जिससे विभाग में जवाबदेही तय करने का संदेश गया है। जांच में ये भी सामने आया है कि केसन्स फार्मा को पहले भी खराब गुणवत्ता वाली दवाइयों के लिए ब्लैक लिस्ट किया जा चुका था, लेकिन इसके बावजूद उसे सरकारी आपूर्ति का ठेका कैसे मिला, ये एक बड़ा प्रश्न है। दवा प्रशिक्षण प्रयोगशालाओं की रिपोर्ट के बावजूद गुणवत्ता में बार बार विफल रही कंपनी की दवाओं को सरकारी खरीद प्रणाली यानी कि RMSCL में जगह मिलती रही। यह मामला बच्चों को बिना डॉक्टरी सलाह के या गलत खुराक में कफ सिरप दिए जाने के खतरे को भी उजागर करता है। राजस्थान कफ सिरप केस में बच्चों की मौत एक दुखद घटना है, जिसने राज्य की दवा खरीद और गुणवत्ता नियंत्रण प्रणाली की खामियों को अब उजागर किया है। सरकार की तरफ से कंपनी पर शिकंजा कसना और अधिकारियों को सस्पेंड करना एक मजबूत कार्रवाई है, लेकिन अब यह सुनिश्चित करना आवश्यक हो गया है कि जांच पूरी पारदर्शिता के साथ हो और भविष्य में ऐसी घटनाओं को रोकने के लिए नियामक प्रणाली में स्थायी सुधार किए जाएं। कैमरामैन प्रिंस के साथ में विवेक यादव, TV 100 न्यूज़, नोएडा।